वेलकम टू अवर चैनल। और आज मैं शुरू करने वाला हूँ एक और नई सीरीज़। तो गाइस, जैसे आपको पता है कि कोरोना फैल गया है पूरी दुनिया में, तो अब तो सबको घर पे ही बैठना पड़ रहा है, तो मेरे को भी बैठना पड़ा। तो अब मेरे पास फुल टाइम होगा वीडियो बनाने का। तो आज हम खेलने वाले हैं ब्रदर्स अ टेल ऑफ टू सन्स। तो भाई ये भी बहुत क्यूट गेम है, जैसे आपको दिख रहा है भाई पूरा क्या मस्त सीन है ये। चलो शुरू करते हैं। कंफर्म। वैसे मैंने थोड़ा बहुत खेल लिया है पहले भी, थोड़ा बहुत किया मतलब हल्का फुल्का ऐसी, पर इसकी तरह वो थोड़ी लैंग्वेज थोड़ी अलग होगी, तो समझने की कोशिश करना। वैसे मैं भी समझाता रहूँगा। तो ये बच्चा क्यों बैठा है ऐसे? हाँ? किसके सामने बैठा है? ओ ग्रेव, फूल की ग्रेव। क्या फ्लैशबैक दिखा रहे हैं? ओहो, क्या हो रहा है? कौन है आंटी? अच्छा लग रहा है इसकी मॉम लग रही है मुझे तो ये अपनी मॉम को बचा रहा था, इसकी मॉम मर गई। कोई बात नहीं लड़के, कोई बात नहीं। होता है लड़के। क्या ग्राफिक्स देखो भाई इसके। ये बहुत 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 पुराना गेम है ये, बहुत पुराना। ओए, आत्मा आ गई, इसकी मदर की आत्मा आ गई। और मुझे इनकी लैंग्वेज समझ नहीं आ रही है, पर वो उसको दिलासा दे रही है, मुझे इतना पता है। सॉरी ब्रदर, इट्स नॉट कमिंग। चल जा भाई, कोई बुला रहे थे। ये ज़रूर इसका बड़ा भाई होगा। और वो अंकल कौन है? इनके डैडी। तो लेट्स, मुझे लग रहा है अब गेम शुरू होने वाला है। तो हमें इस रास्ते से उन्हें लेके जाना है, उस घर तक। लंबा रास्ता होगा। लिटिल ब्रदर बिग ब्रदर, टैप एंड होल्ड जॉयस्टिक टू इंटरैक्ट। ओह, अबे उस तरफ। हाँ हाँ, सही है भाई। दोनों भाई साथ मिलकर काम कर रहे हैं, ठीक है अपना। तो भाई ज़रा इस गेम का ग्राफिक तो देखो भाई, बिल्कुल इंजॉयबल गेम है भाई ये। भाई गिरा मत देना अंकल को। ओके, तो इधर क्या है? ले भाई। अरे तुझसे नहीं हो रहा? छोले भटूरे नहीं खाता तू? हट जा, तेरे भाई से होगा। हाँ ये खाता है छोले भटूरे। देखो, ओहो, पहुँच गए। चलो भाई, चलो भाई, ले चलो अंकल को डॉक्टर साहब के पास चलते हैं। मैं छोड़ क्यों दिया बड़े भाई ने? मैंने नहीं कहा था छोड़ने के लिए। अबे पकड़े रहो। इसके कंट्रोल इतने मुश्किल क्यों होते हैं? बहुत सॉरी गाइस, इसके कंट्रोल ज़रा, मेरा हाथ फिसल रहा है यार। सॉरी गाइस, ज़रा हाथ फिसल लेते तो। हाथ धो के आ गया मैं। ओके, ये अब क्या करना है? गो ऊपर लेना है। हाँ हाँ, सही तुम। चलो आइए ऊपर चल, इधर जा। रस्सी नीचे फेंकते हैं सबसे पहले तो।
बड़े भैया को भी तो ऊपर लाना है। ये भी यार, चलो दोनों इंटरेक्ट करो। ओके, हो गया। जल्दी आओ डॉक्टर साहब। जल्दी जल्दी। क्या फादर है मतलब? हो, इन्हें बचाना मुश्किल है लग रहा है। क्यों? तो ये उसे बचा नहीं पा रहा है। एक रास्ता है। क्या रास्ता है? बताता हूँ। मेरे को देखो लैंग्वेज समझ नहीं आ रही है, पर इस पेड़ को लाना है। ये पेड़ ही इसका इलाज कर पाएगा शायद। हम लेकर आएंगे शायद। उसके छोटे भाई ने कहा वो भी चलेगा। जाओ भाई, लेके आओ। जिंदा रहने के लिए कह रहा है। अब तो जब लाएगा तभी तो जिंदा रहेगा। चलो भाई साहब, बाहर चलते हैं। ओके, तो अब हमें इस तरफ जाना है। ये अपनी जर्नी शुरू करने वाले हैं। ये है। देख भाई, हमें इसके लिए आगे जाना है, प्लीज़ जान दे। कैसे नहीं जाने देगा? तू भी जाएगा? भी जाने को देगा भाई। चलो भाई, नीचे चलो। चल भाई, चल कोई बात नहीं। तैरना नहीं आता? चल कोई बात नहीं, मेरे कंधे पे आ जा। कम ऑन, छोटे भाई को नहीं सिखाया तूने, बड़े भाई। ये क्या ऐसा कर रहे हो जैसे अभी मर जाएगा? किधर जाना है? अच्छा, इस तरह जाना है। पकड़े रखो, मैं डूब जाएगा भाई तो। चल चल भाई, चल चल चल। ज़्यादा नाटक करने की ज़रूरत नहीं है। अबे कहाँ भाग रहा है ये ऊपर वाला? अरे ये तो वही है ना जो हमें देख रहा था। चलो भाई, अंदर अंदर। उठ गया भाई। हाँ, मार लात, लात मार के खोल। इधर से? अच्छा, इधर से। ओ, चलो ऊपर और ऊपर। बड़े एडवेंचरस हैं दोनों भाई। अपने आप जंप कूद इंटरेक्ट करना पड़ेगा। चल भाई छोटे भाई। चलो भाई आराम से। पूरी PS3 वाली फीलिंग दे रहा है। किस तरफ है? अच्छा, उधर तरफ। ओके, मैं चढ़ सकता हूँ। ओहो, चढ़ गया। चल छोटे भाई, बड़े भाई तो चला गया। बड़े मियाँ छोटे मियाँ, सुभान अल्लाह।
अबे कहाँ से खा सकते हैं? ओहो, बड़े भाई के बस की बात नहीं है। ओ भाई अगर ये कोई है तो मेरा अच्छा होगा। है भगा दिया कुत्ता इसके पीछे। अरे ये अटक अटक रहा है। मुझे अपना नेट बंद कर देना चाहिए। 1 मिनट यूज़र्स। तो भाई सब ठीक चल रहा है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ो, बढ़ते रहो, आगे बढ़ो, बढ़ते रहो। आगे किधर? नीचे? अरे हाँ नीचे, 1 मिनट ऊपर। ये इतना अटक रहा है। ये गेम इसलिए मुझे कुछ खास नहीं लगता। चल भाई बैठने का टाइम नहीं है, सिर्फ भापू हम मरा जा रहा है। हेलो। चल भाई उठ जा। पानी डाल दिया। अब बैन लगा। पता कुछ बारे में इसके? जा भाई। चल छोटे भाई 1 मिनट इसके साथ मस्ती करके आ रहा। निकल ले वरना लट मारेगा। हो क्या हुआ? कहाँ पहुँच गए? आउटस्कर्ट्स में। तो गाइज अभी तो मुझे इस गेम को रोकना पड़ेगा क्योंकि बस अभी हम इतना ही खेलेंगे। तो गाइज़ हमने आज एक नई सीरीज़ शुरू कर दी है। मुझे पता है मैं ओशन हाउंड की सीरीज़ अभी छोड़ रहा हूँ और 1-2 सीरीज़ और है जो मैं भी छोड़ रहा हूँ, पर देखो नहीं छोड़ रहा हूँ मैं, वो बस मैंने कुछ देर के लिए स्टॉप करी है। ओशन हाउंड की तो मैं अगली वीडियो लाने वाला हूँ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर, जितना हो सके उतना शेयर करिए। ओके बाय बाय।